अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम सलीम अली है और मेरे चैनल का नाम है सलीम गोट फार्म। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि आज की वीडियो सिर्फ ब्रीड पर है कि पाकिस्तान में वाकई ब्रीड नहीं है, और अगर है तो फिर कहाँ है। क्योंकि सोशल मीडिया पर बहुत से दावे किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ब्रीड नहीं है। आज मैं अपनी वीडियो के अंदर साबित करूंगा कि पाकिस्तान में ब्रीड है, और जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में ब्रीड नहीं है वो क्यों कर कह रहे हैं। तो क्या आया कि हमें ब्रीड पर काम करना चाहिए भी कि नहीं करना चाहिए। पहली बात तो दोस्तों ये है कि मेरा कोई भी किसी ऐसे फ़र्द के साथ ताल्लुक़ नहीं है कि जो महंगी बकरी बेच रहा है या महंगी बकरी को प्रमोट कर रहा है सोशल मीडिया पर। मिसाल के तौर पर दो बंदे मिलकर कह देते हैं कि 7 या 8 लाख की और दूसरा फ़र्द 6 लाख की ख़रीद लेता है। दोस्तों, इसमें बेशुमार कहानियाँ होती हैं जो सिर्फ दिखावे के लिए दिखाई जाती हैं ताकि न्यू बंदे जो हैं आकर इस काम में फंसें। हमेशा अपनी समझदारी से ही बकरी ख़रीदें। तो आज की वीडियो हम करते हैं शुरू। अक्सर दोस्तों कहा ये जा रहा है कि पाकिस्तान में बकरी की कोई ब्रीड नहीं, तो आज हमने सिर्फ मेरिट पर बात करनी है। सबसे पहले ब्रीड को समझ लेते हैं कि ब्रीड होती क्या है। दोस्तों, ब्रीड नस्ल, गोश्त, दूध पर मुनहसर होती है। मिसाल के तौर पर बीतल बकरी को ही ले लें। इसके दूध की कैपेसिटी 3 से 4 लीटर, यानी अगर बकरी इतना दूध नहीं देती, अच्छा कद, लंबे कान नहीं होते, बेशक रंग ब्राउन, चीनी या ब्लैक ही हो, इसको ब्रीड में शामिल नहीं किया जा सकता। आमतौर पर बीतल की भी किस्में होती हैं। नागरी, गुजराती, मक्खी चीनी, चीनी बीतल, स्याहीवाल बीतल, फैसलाबादी बीतल, रहीम यार खां बीतल। अगर तो इन सब बीतल को क्रॉस करवाया जाए तो इनमें यूनिक कलर आए, इसका ये कतई तौर पर मतलब नहीं होता कि ब्रीड नहीं रही। कुछ दोस्तों का ये ख्याल हो जाता है कि लो जी ब्रीड अब ख़त्म हो चुकी है क्योंकि इनका आपस में ही क्रॉस करवाया गया है, यानी ये सब की सब अच्छी नस्ल में आती हैं क्योंकि इनमें खूबियाँ आपस में आ ही जाती हैं। अगर इन्हीं बकरियों का क्रॉस यानी बीतल किसी दूसरे इलाके के बकरे से करवाया जाए जो कि वज़न में इन बकरियों की निस्बत कम होता है, तो होगा ये, एक तो इस दूसरे सूबा जात की वजह से मॉइस्चरिंग और टम्परेचर इनको मैटर नहीं करेगा इनके आने वाली नस्लों को, और दूसरा ये नस्ल जो होगी इनमें रिज़ल्ट भी पुअर आने के चांस होते हैं, यानी इनके बच्चों का, अगली नस्ल का वज़न कम आएगा और क्वालिटी में भी कम होंगे। तो अब यहाँ पर ब्रीड को हम क्रॉस ब्रीड कहेंगे। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक बकरियों की 500 ब्रीड हैं, जिनमें से पाकिस्तान की 36 ब्रीड इस लिस्ट में शामिल हैं, जिनमें बीतल, पटेरी, नाची, चप्पर, जतन, कमोरी, व्हाटएवर। अगर मैं सब कुछ डिटेल में बताना शुरू कर दूं तो यकीन करें वीडियो का कभी इख्तिताम ही ना हो। चलो बात करते हैं कि सोशल मीडिया पर ब्रीड का बार बार इशू क्यों दोहराया जा रहा है। अच्छा, तो दोस्तों जो इस बात को बार बार सोशल मीडिया पर दोहरा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर ब्रीड नहीं, तो इसके पास पक्का तौर पर काटू माल है। अगर गोश्त की बात की जाए तो बेशक पाकिस्तान में बकरी के गोश्त की डिमांड है, दूध की नहीं, लेकिन कम से कम इसे बकरियां इस तरह की रखनी चाहिए कि बकरियों के पास दूध भी हो और गोश्त में भी अच्छी हो। अगर बकरियों के पास दूध होगा तो वो बच्चे अच्छे पालेंगे और वो खुद भी दूध का इस्तेमाल कर सकेगा। अब ये नहीं कि सिर्फ़ और सिर्फ गोश्त, क्योंकि गोश्त से भी जो ब्रीड आती है वो दूध ही से बनती है। जो ब्रीड पर काम कर रहे हैं, मैं खराजे तहसीन पेश करता हूं इन भाइयों का जो प्योरिटी पर काम कर रहे हैं, यानी इस महंगाई के दौर में अपनी ब्रीड को संभाले हुए हैं। लेकिन अगर महंगी बकरी बेच रहे हैं तो वो लाजमी दूसरे भाइयों का ख्याल रखें
और गोश्त के हिसाब या कम से कम कोई रेट का ऐसा पैमाना तय होना चाहिए जो हर बंदे की पहुंच में हो, ताकि पाकिस्तान के लोगों को फ़ायदा पहुंचे। वीडियो के आखिर में दोस्तों मैं हुकूमत वक्त से दरख्वास्त करूंगा कि जिस तरह बकरियों के गोश्त की डिमांड है, इसी तरह वो बकरियों के दूध से कोई इस तरह की स्पेशल चीज़ बनवाएं कि जिससे हर बकरी पाल को फ़ायदा पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।